अथ श्री शिवापराध क्षमापन स्तोत्रम। इस मंत्र से हम सब भक्त यदि जीवन में कोई गलती किए हों तो भगवान शिव से क्षमा याचना मांगते हैं। आदौ कर्म प्रसंगात् कलयति कलुषं मातृकुक्षौ स्थितं माम् विन्मूत्रा मेध्य मध्ये क्वत्थयति नितरां जाठरो जात वेदाः यद्यद्वै तत्र दुःखं व्यथयति नितरां शक्यते केन वक्तुं क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। पहले कर्म प्रसंग से किया हुआ पाप मुझे माता की कुक्ष में ला बिठाता है, फिर उस अपवित्र विष्ठा मूत्र के बीच जठराग्नि खूब संतप्त करता है। वहां जो जो दुख निरंतर व्यथित करते रहते हैं उन्हें कौन कह सकता है। हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव, हे शंभो, अब मेरा अपराध क्षमा करो, क्षमा करो। बाल्ये दुःखातिरेको मललुलित वपुः स्तन्यपाने पिपासा नोषक्तश्चेन्द्रियेभ्यो भवगुणजनिता जन्तवो मां तुदन्ति नानारोगादिदुःखात् रुदनपरवशः शङ्करं न स्मरामि क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। बाल्यावस्था में दुख की अधिकता रहती थी, शरीर मलमूत्र से लिथड़ा रहता था और निरंतर स्तनपान की लालसा रहती थी। इंद्रियों में कोई कार्य करने की सामर्थ्य न थी। शैवी माया से उत्पन्न हुए नाना जंतु मुझे काटते थे। नाना रोगादि दुखों के कारण मैं रोता ही रहता था। मुझसे शंकर का स्मरण नहीं बना, इसलिए हे शिव, हे शिव, हे भगवान शंकर, हे महादेव, हे शंभो, अब मेरा अपराध क्षमा करो, क्षमा करो। प्रौढ़ोऽहं यौवनस्थो विषय विषधरैः पञ्चभिर्मर्म संधौ दष्टो नष्टो विवेकः सुतधन युवति स्वाद सौख्ये निषण्डः शैवी चिंता विहीनं मम हृदयमहोमान गर्वाधिरूढम् क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। जब मैं युवा अवस्था में आकर प्रौढ़ हुआ तो पांच विषय रूपी सर्पों ने मेरे मर्म स्थानों में डसा, जिससे मेरा विवेक नष्ट हो गया और मैं धन स्त्री और संतान के सुख भोगने में लग गया। उस समय भी आपके चिंतन को भूलकर मेरा हृदय बड़े घमंड और अभिमान से भर गया। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव, हे शंभो, अब मेरा अपराध क्षमा करो, क्षमा करो। वार्धक्ये चेन्द्रियाणां
विगत गति मतिश्चाधि दैवादितापैः पापैरोगैर्वियोगैस्त्वनवसित वपुः प्रौढिहीनं च दीनम्। मिथ्यामोहाभिलाषैर्भ्रमति मम मनोधूर्जटेर्ध्यानशून्यम्। क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव देवः। वृद्धावस्था में भी जब इंद्रियों की गति शिथिल हो गई है, बुद्धि मंद पड़ गई है और आधि दैविकादि तापों पापों रोगों और वियोगों से शरीर जर्जरित हो गया है, मेरा मन मिथ्या मोह और अभिलाषाओं से दुर्बल और दीन होकर श्री महादेव के चिंतन से शून्य ही भ्रम रहा है, अतः हे शिव हे शिव हे शंकर हे महादेव हे शंभो अब मेरा अपराध क्षमा करो क्षमा करो। नो शक्यं स्मार्तकर्म प्रतिपदगहन प्रत्यवायाकुलाख्यम् श्रौते वार्ता कथं मे द्विजकुल विहिते ब्रह्म मार्गे सुसारे। नास्थाधर्मे विचारः श्रवण मननयोः किं निदिध्यासितव्यम्। क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। पद पद पर अति गहन प्रायश्चित्तों से व्याप्त होने के कारण मुझसे तो स्मार्त कर्म भी नहीं हो सकते, फिर जो द्विज कुल के लिए विहित हैं उन ब्रह्म प्राप्ति के मार्ग स्वरूप श्रौत कर्मों की तो बात ही क्या है। धर्म में आस्था नहीं है और श्रवण मनन के विषयों में विचार ही नहीं होता, निदिध्यासन ध्यान भी कैसे किया जाए। अतः हे शिव हे शिव हे शंकर हे महादेव हे शंभो अब मेरा अपराध क्षमा करो क्षमा करो। स्नात्वा प्रत्यूषकाले स्नपन विधि विधौ नाहृतं गांगतोयम्। पूजार्थं वा कदाचित् बहुतरगहनात् खंडबिल्वेदलानि नानीता पद्ममाला सरसि विकसिता गंधपुष्पे त्वदर्थम्। क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। प्रातःकाल स्नान करके आपका अभिषेक करने के लिए मैं गंगा जल लेकर प्रस्तुत नहीं हुआ, न कभी आपकी पूजा के लिए वन से बिल्व पत्र ही लाया और न आपके लिए तालाब में खिले हुए कमलों की माला तथा गंध पुष्प ही लाकर अर्पण किए। अतः हे शिव हे शिव हे शंकर हे महादेव हे शंभो अब मेरा अपराध क्षमा करो क्षमा करो। दुग्धैर्मध्वाज्य युक्तैर्दधिसित सहितैः स्नापितं नैव लिंगम्। नोलेप्तं चंदनाद्यैः कनकविरचितैः पूजितं न प्रसूनैः धूपैः कर्पूरदीपैः
विविध रसयुतैर्नैव भक्षोपहारैः क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। मधु, घृत, दधि और शर्करा युक्त दूध, पंचामृत से मैंने आपके लिंग को स्नान नहीं कराया, चंदन आदि से अनुलेपन नहीं किया, धतूर के फूल, धूप, दीप, कपूर तथा नाना रसों से युक्त नैवेद्यों द्वारा पूजन भी नहीं किया। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव, हे शंभो, अब मेरे अपराधों को क्षमा करो, क्षमा करो। ध्यात्वा चित्ते शिवाख्यम् प्रचुरतरधनम् नैव दत्तम् द्विजेभ्यो हव्यम् ते लक्षसंख्यैर्हुत वह वदनेनार्पितं बीजमन्त्रैः नोतप्तं गांगतीरे व्रतजपनियमैः रुद्रजाप्यैर्न वेदैः क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। मैंने चित्त में शिव नामक आपका स्मरण करके ब्राह्मणों को प्रचुर धन नहीं दिया, न आपके एक लक्ष बीज मंत्रों द्वारा अग्नि में आहुतियां दी, और न व्रत एवं जप के नियम से तथा रुद्र जाप और वेद विधि से गंगा तट पर कोई साधना ही की। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव, हे शंभो, अब मेरे अपराधों को क्षमा करो, क्षमा करो। स्थित्वा स्थाने सरोजे प्रणवमय मरुत्कुंडले सूक्ष्म मार्गे शांते स्वांते प्रलीने प्रकटित विभवे ज्योति रूपे पराख्ये लिंगज्ञे ब्रह्मवाक्ये सकल तनुगतं शंकरं न स्मरामि क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। जिस सूक्ष्म मार्ग प्राप्य सहस्त्र दल कमल में पहुंचकर प्राण समूह प्रणव नाद में लीन हो जाते हैं और जहां जाकर वेद के वाक्यार्थ तथा तात्पर्य भूत पूर्णतया आविर्भूत ज्योति रूप शांत परम तत्व में लीन हो जाते हैं, उस कमल में स्थित होकर मैं सर्वांतर्यामी कल्याणकारी आपका स्मरण नहीं करता हूं। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव, हे शंभो, अब मेरे अपराधों को क्षमा करो, क्षमा करो। नग्नो निःसंग शुद्ध स्त्रिगुण विरहितो ध्वस्त मोहांधकारो नासाग्रे न्यस्त दृष्टिर्विदित भवगुणो नैव दृष्टः कदाचित् उन्मन्यावस्थया त्वां विगत कलिमलं शंकरं न स्मरामि क्षन्तव्यो मे पराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। नग्न, निःसंग, शुद्ध और त्रिगुणातीत होकर मोहांधकार का ध्वंस कर तथा नासिकाग्र में दृष्टि स्थिर कर मैंने शंकर के गुणों को जानकर
कभी आपका दर्शन नहीं किया और न उन्मनी अवस्था से कलिमल रहित आप कल्याण स्वरूप का स्मरण ही करता हूँ। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव, हे शंभो, अब मेरे अपराधों को क्षमा करो, क्षमा करो। चंद्रोद्भासित शेखरे स्मर हरे, गंगाधरे शंकरे, सर्पैर्भूषित कंठ कर्ण विवरे, नेत्रोत्थ वैश्वानरे, दंतित्वकृत सुंदरांबरधरे, त्रैलोक्य सारे हरे, मोक्षार्थं कुरु चित्त वृत्तिमखिलां, अन्यैस्तु किं कर्मभिः। चंद्रकला से जिनका ललाट प्रदेश भासित हो रहा है, जो कंदर्प दर्पहारी हैं, गंगाधर हैं, कल्याण स्वरूप हैं, सर्पों से जिनके कंठ और कर्ण भूषित हैं, नेत्रों से अग्नि प्रकट हो रहा है, हस्ति चर्म की जिनकी कंथा है, तथा जो त्रिलोकी के सार हैं, उन शिव में मोक्ष के लिए अपनी संपूर्ण चित्त वृत्तियों को लगा दी, और कर्मों से क्या प्रयोजन है। किंबानेन धनेन वाजिकरिभिः प्राप्तेन राज्येन किम्, किं वा पुत्र कलत्र मित्र पशुभिर्देहेन गेहेन किम्। ज्ञात्वैतक्षण भंगुरं सपदिरे त्याज्यं मनो दूरतः, स्वात्मार्थं गुरुवाक्यतो भज भज श्री पार्वती वल्लभम्। इस धन घोड़े हाथी और राज्यादि की प्राप्ति से क्या पुत्र स्त्री मित्र पशु देह और घर से क्या। इनको क्षण भंगुर जानकर रेमन दूर ही से त्याग दे और आत्म अनुभव के लिए गुरु वचनानुसार पार्वती वल्लभ श्री शंकर जी का भजन कर। आयुर्नश्यति पश्यतां प्रतिदिनं याति क्षयं यौवनम्, प्रत्यायान्ति गताः पुनर्न दिवसाः, कालो जगद्भक्षकः। लक्ष्मीस्तोयतरङ्ग चपला विद्युच्चलं जीवितम्, तस्मान् मां शरणागतं शरणद त्वं रक्ष रक्षाधुना। देखते ही देखते आयु नित्य नष्ट हो रही है, यौवन प्रतिदिन क्षीण हो रहा है, बीते हुए दिन फिर लौट कर नहीं आते, काल संपूर्ण जगत को खा रहा है, लक्ष्मी जल की तरंग माला के समान चपल है, जीवन बिजली के समान चंचल है, अतः मुझ शरणागत की, हे शरणागत वत्सल शंकर, अब रक्षा करो, रक्षा करो। कर चरण कृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणनयनजं वा मानसं वापराधम्, विहितं विहितं वा सर्वमेतक्षमस्व। जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो।
हाथों से, पैरों से, वाणी से, शरीर से, कर्म से, करणों से, नेत्रों से अथवा मन से भी जो अपराध किए हों, वे विहित हों अथवा अविहित, उन सब को हे करुणा सागर, हे महादेव शंभो, क्षमा कीजिए, आपकी जय हो, जय हो। इति श्रीमच्छंकराचार्य विरचितं शिवापराध क्षमापन स्तोत्रं संपूर्णम्।